Hi students, hope all of you are well and taking care. Welcome all of you in our next class of chapter 6, 12th class, electromagnetic induction. Mein next topic we will discuss today was a question asked in board exam related to mutual induction, that is mutual inductance. Capital M से represent करेंगे. What is capital M? Mutual inductance represented by capital M between two long solenoids. Mutual inductance between two long solenoids. देखिए जरा क्वेश्चन पूछा गया है बोर्ड एग्जाम में. Derive an expression for mutual inductance between two long solenoids. Let us consider one solenoid like this, connected with a battery with a switch like this. What it is? Primary coil. क्या बोलेंगे इसे? Primary coil. इसी coil को insulating material से wrap करने के बाद One more coil is wound over it and connected with the galvanometer. What it is? Secondary coil. क्या बोलेंगे? इसे कहा जाएगा secondary coil. What it? Then जैसे switch on करेंगे या current flow करेगा primary coil में, that is IP, current in primary coil. That causes induction, mutual induction in the outer coil, secondary coil. That's why galvanometer shows momentary deflection. क्योंकि outer coil में, secondary coil में कहीं कोई battery, source of EMF or current कोई भी नहीं है. Even then it shows deflection. That means inner coil में, primary coil में, outer coil में, secondary coil में EMF induce कर दिया, current induce कर दिया है. So what is the mutual inductance between the two? That was asked in board exams. Previous year board exam question है. Let us derive. What is the formula for mutual inductance? As we know, mutual inductance का basic formula is magnetic flux across secondary coil divided by current flowing in primary coil. फॉर्मूला डायरेक्टली हमें यहां पे यूज करना. दिस इज द बेसिक कॉन्सेप्ट रिलेटेड टू म्यूचुअल इंडक्शन. अब इसमें व्हाट इज 5B, मैग्नेटिक फ्लक्स अक्रॉस सेकेंडरी कॉइल बाय करंट इन प्राइमरी कॉइल. फॉर दैट लेट मी टेक सम अजम्पशंस. लेट N1 इज व्हाट? टोटल नंबर ऑफ टर्न्स इन प्राइमरी कॉइल बाय L is the length of each coil or solenoid. दोनों का length हम same ही मान के चलेंगे. दोनों का length is same. So N1 by L represented by small n1 is what? Number of turns per unit length in primary coil. Number of turns per unit length in primary coil is small n1, and capital N1 total number of turns in primary coil. Same way let N2 is the total number of turns in secondary coil. By length is same for both the coils. By L it is small n2. What it is? Number of turns per unit length in secondary coil. Secondary coil mean number of turns per unit length is small n2. Let A is the area of cross section of both the coils. Area of cross section of both the coils. दोनों का area of cross section एक दूसरे के ऊपर just wrap किया है. That's why दोनों का area of cross section is almost same. Then let us calculate मैग्नेटिक फ्लक्स अक्रॉस सेकेंडरी कॉइल. क्या हमें कैलकुलेट करना है? मैग्नेटिक फ्लक्स 5B अक्रॉस सेकेंडरी कॉइल कैलकुलेट करके यहां पुट कर देंगे, आंसर आ जाएगा. मैग्नेटिक फ्लक्स 5B
across secondary coil. That is phi B across secondary coil equals to what? Same way, जैसे self inductance को derive किया था, that is equal to magnetic flux across one turn. Magnetic flux across one turn of secondary coil into किससे multiply करेंगे? Into total number of turns of secondary coil. Magnetic flux across secondary is magnetic flux across one turn into total number of turns of secondary coil. That is one turn का flux measure करेंगे into total number of turns. Magnetic flux across one turn, magnetic flux का basic formula B ds cos theta into total number of turns is into magnetic field across secondary coil. Secondary coil में magnetic field कितना होगा? किसने magnetic field produce किया? Current ने. Current कहाँ है? Primary coil में. नहीं, primary coil ने magnetic field produce किया है. So magnetic field का formula in a solenoid or coil is mu naught small ni. किसने produce किया magnetic field? Inner coil ने, primary coil ने. इसका मैग्नेटिक फील्ड है सो स्मॉल एन भी प्राइमरी कॉइल का होगा, दैट इज स्मॉल एन वन इनटू करंट भी प्राइमरी कॉइल का होगा क्योंकि इसने मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करना है आईपी इनटू व्हाट इज द एरिया. एरिया बोथ द कॉइल्स हैव टेकन सेम की इनटू एरिया ए इनटू कॉस थीटा. जनरली वी विल टेक 0 डिग्री. थीटा की वैल्यू 0 या 180 दो ही पॉसिबल है. वी विल टेक 0 बिकॉज म्यूचुअल इंडक्टेंस नेगेटिव तो कभी होगा ही नहीं. दैट्स व्हाई इट इज बेटर टू टेक कॉस 0 इज 1 इनटू मल्टीप्लाइड बाय n2. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ n2? n2 कैन बी टेकन एज स्मॉल n2 इनटू l बाय क्रॉस मल्टीप्लाइंग स्मॉल n2 इनटू लेंथ. दैट इज दिस कैन बी रिटन एज मैग्नेटिक फ्लक्स अक्रॉस सेकेंडरी कॉइल बिकम्स इक्वल टू व्हाट? म्यू नॉट N1 and mu naught N1 N2 IP area A into length cos 0 is 1. This is magnetic flux across secondary coil or solenoid. Putting in equation first. Equation first becomes mutual inductance is phi by I. What is the value of magnetic flux across secondary by करंट अक्रॉस प्राइमरी? वैल्यू पुट कर देंगे. सो म्यूचुअल इंडक्टेंस इज म्यू नॉट n1 n2 ip a into l डिवाइडेड बाय ip. करंट इन प्राइमरी गेट कैंसल्ड. व्हाट इज द आंसर? द रिमेनिंग इज म्यू नॉट स्मॉल n1 स्मॉल n2 a into L is the mutual inductance between two long solenoids. ध्यान देंगे long solenoids के बीच में है. It can also be written as if the answer we want in the form of capital N1 capital N2. तो small N1 small N2 की value put कर देंगे. That becomes mu naught capital N1 capital N2 A upon length आ जाएगा. कैसे आएगा? You can try at your home. It is not dangerous. Hope you understand. N1 N2 की वैल्यू पुट करेंगे आ गया आंसर. दैट्स ऑल. सो दोनों ही फॉर्मूले म्यूचुअल इंडक्टेंस के हैं. डिपेंड्स इक्वेशन में स्मॉल n गिवन है कैपिटल n गिवन, उसी के अकॉर्डिंग आंसर लिखेंगे. एडिशनल पॉइंट, अभी हमने पहले भी इससे पहले वाले क्लास में भी पढ़ा था म्यूचुअल इंडक्टेंस डिपेंड्स ऑन मैग्नेटिक फ्लक्स और करंट. ऑब्वियसली इंडिपेंडेंट ऑफ बोथ, इन दोनों पे डिपेंड नहीं करेगा. किस पे डिपेंड करेगा? म्यूचुअल इंडक्टेंस यहां से देखेंगे किन पे डिपेंड करेगा. इसमें एक पॉइंट और ध्यान देंगे, इफ सम मीडियम इज इंसर्टेड, कोई मीडियम यहां पे इंसर्ट करा देंगे तो क्या चेंज आएगा वो भी पहले मेंशन कर देते हैं. इफ सम मीडियम इज इंसर्टेड
So medium of relative permeability mu r is inserted inside the coils or solenoids. What happened? Mutual inductance becomes mu r mu naught n1 n2 a into l. Any mutual inductance becomes mu r times mutual inductance mu r times the relative permeability times increase ho jayega. What is relative permeability? That is the permeability of the medium. Relative permeability kya hota hai, ye hum pad chuke hain last chapter mein, chapter 5 mein pad chuke hain definition ke sath, bahut baar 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 use kar rahe hain. Additional point is mutual inductance depends on what? इन दोनों पे डिपेंड नहीं करेगा. किस पे डिपेंड करेगा? मीडियम पे, n1 n2 पे, एरिया पे. अब यहां एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मुझे समझाना है. म्यूचुअल इंडक्टेंस डिपेंड्स ऑन म्यू आर मींस मीडियम, मीडियम इनसाइड द सोलेनोइड्स और कॉइल्स और बिटवीन देम. ऑल्सो डिपेंड्स ऑन n1 एंड n2. प्लीज ध्यान देंगे, यहां पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो प्रॉब्लम क्रिएट करता है. डिपेंड्स ऑन ए. व्हाट इज ए? डिपेंड्स ऑन एरिया. इस डेरिवेशन में तो हमने एरिया दोनों का सेम अज्यूम कर लिया, बट डिफरेंट एरिया गिवन हो तो, क्योंकि ऐसा बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आ गया और वहां एरिया डिफरेंट था, बिल्कुल सिचुएशन चेंज कर दी. मैं अभी कराऊंगा उसको. वेयर ए इज द एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन. प्लीज ध्यान देंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है. एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ऑफ इनर कॉइल. एरिया क्रॉस सेक्शन ऑफ इनर कॉइल का एरिया लेना है. इनर कॉइल प्राइमरी हो सेकेंडरी हो डजंट मैटर, एरिया इनर कॉइल का ही आएगा. होप यू अंडरस्टैंड. कैसे, क्यों, उससे रिलेटेड एक एग्जांपल भी मैं कराऊंगा और एक क्वेश्चन भी मैं कराऊंगा. बोर्ड एग्जाम का प्रीवियस ईयर, ये भी बोर्ड एग्जाम में डेरिवेशन आ चुका है, हमें यहां तक डेराइव करना एग्जाम में आता है. तो दीज आर द एडिशनल पॉइंट्स. इसी तरह से एक और क्वेश्चन इसको चेंज करके पूछ लिया था. क्वेश्चन इज व्हाट? फाइंड द म्यूचुअल इंडक्टेंस कैपिटल एम बिटवीन टू सर्कुलर कॉइल्स. ये एग्जैक्ट क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है. बिटवीन टू सर्कुलर कॉइल्स ऑफ radii of radii r1 and r2 where r1 is much less than r2 lying in same plane and one more mutual inductance between two circular concentric here. Concentric coils. Concentric means दोनों का center भी same है and plane भी same है. Mutual inductance निकालना है. क्या होगा? ये board exam में पूछा गया है. Correct sir? Let the two circular coils, one is this one, let radius r1. Outer coil of radius let me take r2, क्योंकि r1 less than r2, much less than r2, यानी inner coil का radius बहुत छोटा है. डायग्राम मैंने समझाने के लिए बड़ा सा शो कर दिया, बट ये बहुत छोटा सा coil है. What it? Current कहाँ flow कर रहा है? Not given. Current किस में flow करेगा? Not given. कुछ नहीं कहा, बस दो coils हैं और इनमें mutual induction निकालो. जैसे ये भी हो सकता है. इसमें भी क्वेश्चन में सिर्फ इतना ही था जब वो एग्जाम में आया, डेराइव एन एक्सप्रेशन फॉर म्यूचुअल इंडक्टेंस बिटवीन टू लॉन्ग सोलेनोइड्स. किसमें बैटरी कनेक्ट करनी है, किसमें करंट फ्लो करेगा, कहाँ इंड्यूस होगा, वो हमने अपनी तरफ से लिया है कि इनर कॉइल में करंट पास कराया, आउटर कॉइल में इंडक्शन हुआ और हमने डेराइव कर दिया. कुछ चेंज भी कर सकते हैं क्या? लेट्स सी. सेम जैसे यहाँ पे व्हाट विल वी डू, लेट मी टेक अ करंट ऑफ आई इज फ्लोइंग इन द आउटर कॉइल. आउटर कॉइल में करंट फ्लो कर रहा है. इस तरह सर्कुलर कॉइल जब भी होंगे, सोलेनोइड नहीं है, प्लीज ध्यान देंगे, सोलेनोइड नहीं है, सर्कुलर कॉइल है, सर्कुलर लूप है, वो सिंगल टर्न है, टर्न भी गिवन नहीं है, एक ही टर्न है. तो इसमें हमेशा ध्यान रखेंगे आउटर कॉइल में करंट अज्यूम करेंगे, यानी आउटर कॉइल क्या होगी? प्राइमरी कॉइल. वो यहां मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी,
रेडियस इसका इतना स्मॉल है R1 कि बहुत छोटा सा लूप है, इसका मैग्नेटिक फील्ड सेंटर में यानी इसके आसपास लगभग एप्रोक्सीमेटली कांस्टेंट होगा, यानी इस कॉइल में हम मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करके मैग्नेटिक फ्लक्स प्रोड्यूस करके इसमें EMF इंड्यूस कर देना है, करंट इंड्यूस कर देना है, दैट इज द कांसेप्ट। करें सॉल्व, फॉर्मूला वही है, करंट हमने कहा लिया आउटर कॉइल में करंट I फ्लो कर रहा है, इसका मैग्नेटिक फ्लक्स यहां निकालेंगे, व्हाट इज द म्यूचुअल इंडक्टेंस बिटवीन देम, म्यूचुअल इंडक्टेंस बाय आउटर कॉइल, आउटर कॉइल को वन लेंगे इन द इनर कॉइल, म्यूचुअल इंडक्टेंस बाय आउटर कॉइल इन द इनर कॉइल, आउटर कॉइल को हमने लिया कॉइल वन और इनर कॉइल को कॉइल टू, इज इक्वल टू व्हाट, मैग्नेटिक फ्लक्स अक्रॉस सेकेंडरी कॉइल, सेकेंडरी कॉइल कौन सा है, इनर कॉइल सेकेंड कॉइल, बाय करंट फ्लोइंग इन द प्राइमरी कॉइल यानी फर्स्ट कॉइल, आउटर कॉइल को हमने कहा है फर्स्ट कॉइल, फर्स्ट और प्राइमरी कॉइल, आउटर को हमने क्या नाम दिया, फर्स्ट और प्राइमरी कॉइल, सेकेंड इसको हमने नाम दिया है सेकेंड और सेकेंडरी कॉइल, ऐसे नाम भी हो सकते हैं प्राइमरी सेकेंडरी या फर्स्ट सेकेंड कॉइल, म्यूचुअल इंडक्टेंस by first coil in the second coil or by primary in the secondary or between primary and secondary between first and second what we use कर सकते हैं, what is required, magnetic flux across secondary and inner coil, magnetic flux across secondary coil बोले तो inner coil, inner coil को हमने secondary coil लिया है, that is how much it is, magnetic flux across secondary coil is magnetic flux across one turn, same step है, magnetic flux across one turn dds cos theta into number of turns, into number of turns of secondary coil कितने हैं, एक ही turn है इसमें तो multiplied by one, क्योंकि single turn है दोनों में, so number of turns is one, let us put the value, यहाँ पे देखो ट्रिकी क्वेश्चन है, क्या ट्रिक लगाई, कि सोलेनोइड का मैग्नेटिक फील्ड म्यू नॉट एन आई याद है, सर्कुलर लूप का मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला भी चैप्टर 4 में हमने पढ़ा था, बायोट सावर्ट लॉ से डिराइव किया था, डायरेक्टली यूज हो गया यहाँ पे, मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू सर्कुलर लूप ऑफ रेडियस आर टू एट द सेंटर, इसका मैग्नेटिक फील्ड सेंटर पे कितना होगा, मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, म्यू नॉट बाय 4 पाई 2i by r1 आएगा r2 आएगा, इसका मैग्नेटिक फील्ड निकाल रहे हैं तो इसी का करंट और इसी का रेडियस, इसके सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगा 2i by r2, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी, करंट ऐसे फ्लो कर रहा है, ऐसे फ्लो कर रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड आउटवर्ड होगा, नेक्स्ट इनटू एरिया किसका रखेंगे, जहां फ्लक्स निकाल रहे हैं, फ्लक्स जहां फ्लक्स हमें चाहिए एरिया वही लेना है, हमें इसके अक्रॉस फ्लक्स चाहिए, सो एरिया ऑफ दिस सेकेंडरी कॉइल इज पाई आर वन का स्क्वायर, व्हाट इज द एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ऑफ सेकेंडरी कॉइल, पाई आर वन स्क्वायर, एंड आर वन इज मच लेस देन आर टू, दैट मींस बहुत छोटा सा लूप है, इसका मैग्नेटिक फील्ड स्मॉल रीजन में अप्रोक्स कॉन्स्टेंट रहेगा, दैट्स व्हाई ये मेंशन है, कॉस थीटा क्या होगा, ऑब्वियसली जीरो डिग्री, वाई, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड आउटवर्ड है एंड एरिया वेक्टर ds तो हमेशा ही आउटवर्ड होता है, इसका एरिया वेक्टर तो हमेशा ही आउटवर्ड होता है, सो बोथ आर इन सेम डायरेक्शन cos 0, दिस बिकम्स इक्वल टू दैट इज सॉरी म्यू नॉट बाय 4 पाई 2 पाई आई बाय रेडियस होता है, 2 पाई आई बाय रेडियस होता है, 2 पाई से ये कैंसिल हो जाएगा, इट बिकम्स म्यू नॉट आई इनटू पाई आर1 स्क्वायर mu not I pi R1 square by 2R2. Putting the value of magnetic flux in equation first. Equation first becomes, kya hoga? Mutual inductance becomes, magnetic flux is mu not I pi R1 square by 2R2 divided by current in the primary coil, that is I. I say cancelled. What is the mutual inductance between them? That is mu naught pi R1 square by
2R2. This is finally the answer. Mutual inductance between the long solenoid हमने derive किया, question को घुमा के solenoid की जगह circular loop of single turn हमें given था, mutual inductance क्या होगा? Hope you got the answer. That is, तो इस तरह से questions change कर देते हैं, थोड़ा सा हमें answer के साथ साथ, तो कोई answer आपने याद कर लिया, but that is valid only for long solenoids. These are not solenoids. सिंपल सर्कुलर लूप है, तो यहाँ ये फॉर्मूला अप्लाई नहीं होगा. हमें बेसिक कॉन्सेप्ट लगाना पड़ेगा. बेसिक कॉन्सेप्ट हमने देखा, फ्लक्स निकालने के लिए आउटर में करंट अज्यूम किया, फील्ड निकाला, फ्लक्स निकाला, वैल्यू पुट कर दिया, वी गॉट द आंसर. तो ऐसे ये क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में आ चुके हैं, इनको डेरिवेशन भी कह सकते हैं. म्यूचुअल इंडक्टेंस बिटवीन टू लॉन्ग सोलेनोइड, म्यूचुअल इंडक्टेंस बिटवीन टू सर्कुलर लूप्स. अब ऐसे इन फ्यूचर वो थोड़ा बहुत और कुछ चेंज करके भी पूछा जा सकता है. सो हमें बेसिक कॉन्सेप्ट भी पता होना चाहिए, रिजल्ट भी हमें क्लियर होना चाहिए. वन मोर पॉइंट लेट मी अगेन क्लियर, म्यूचुअल इंडक्टेंस जब कैलकुलेट करेंगे, एरिया क्रॉस सेक्शन हमेशा इनर कॉइल का लेके चलेंगे. एरिया क्रॉस सेक्शन इन केस ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन, एरिया क्रॉस सेक्शन शुड बी टेकन फॉर द इनर कॉइल ओनली. किसका लेके चलेंगे? इनर कॉइल का म्यूचुअल इंडक्टेंस हम हमेशा कंसीडर करेंगे. गॉट इट अबाउट द म्यूचुअल इंडक्शन. इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, अच्छे क्वेश्चंस हैं, कॉन्सेप्ट बिल्डिंग में काफी हेल्प करेंगे. आज इतना ही पढ़ते हैं. डू प्रैक्टिस वेल, टेक केयर, स्टे एट होम, एंड अगेन डू प्रैक्टिस वेल. थैंक यू, टेक केयर.